بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير قال النبي صلى الله عليه وسلم الناس بنو آدم وآدم خلق من تراب او كما قال عليه الصلاة والسلام. آج کل ہندوستانی میڈیا میں سوشل میڈیا گودی میڈیا جو حکمرانوں کی فکر کو عام کرنے کے لیے چلایا جاتا ہے ان سب پر ایک موضوع ہے کہ مسلمانوں میں بھی ذات پات پائی جاتی ہے. ذات پات اور بھید بھاؤ کا جو تصور ہندوستانی ہندوؤں کے اندر ہے وہ مسلمانوں میں بھی ہے. ہمارے ملک کے وزیر اعظم کو بھی یہی اصرار ہے کہ مسلمانوں کی ذاتیوں جاتیوں اور ان کے ذات پات بہت ہیں اور ان کی تعین مشکل ہے کہ کون مستحق تحفظات ہے کون نہیں ہے. اسی کو لے کر بعض یوٹیوبر نے مسلمانوں کی ذات پات بتانے کی زبردستی کوشش کی. زبردستی اس لیے کہ اسلام میں کوئی ایسا تصور پایا ہی نہیں جاتا ہے. اسلام میں سب انسان انسان ہیں, سب برابر ہیں, سب کے حقوق برابر ہیں, سب کا مرتبہ برابر ہے. اگر کسی کو کوئی شرف حاصل ہوتا ہے تو وہ اس کے دین, تدین, تقویٰ, تعلق مع اللہ, اس کی پرہیزگاری, اس کی عفت, اس کی پاک دامنی, خوش اخلاقی, اس سے تو اس کو کوئی فضیلت حاصل ہو جاتی ہے. یہ فضیلت عزت و مرتبے کے اعتبار سے ہوتی ہے. اس سے کوئی ذات پات نہیں بدلتی انسان کی کہ یہ کون سی ذات ہے یہ کون سی ذات ہے. ذاتوں میں نہیں بٹتا انسان, صرف اس کی عزت و احترام میں اضافہ ہوتا ہے. اللہ کی نظر میں اس کی وقت بڑھتی ہے اور انسان بھی ایسے لوگوں کو عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں. بس اسلام میں اس کے علاوہ اور کوئی تقسیم نہیں. مگر مسلمانوں کے اندر جو فکری تقسیم ہے, جو فقہی تقسیم ہے, جو عقائد کے اعتبار سے ایک دوسرے سے اختلاف ہے, ان چیزوں کو لے کر ایک پورا نقشہ تیار کر کے, خاکہ بنا کے یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ مسلمانوں میں بھی 16 ذاتیں ہیں. ہر ذات ایک دوسرے کو اچھوت سمجھتی, ایسا بتانے کی کوشش کی گئی. مجھے خیال آیا کہ اس جمعے کو اسلام میں ذات پات کا کیا تصور ہے یہ بات کہی جائے. کہنے کی تو قطعاً ضرورت نہیں, لیکن آج کا مسلمان جب بھی اس پر کوئی تہمت لگتی ہے تو اس کو صحیح مان کر قبول کر لیتا ہے, اور اس کو وہ بات صحیح لگتی ہے, ارے بھائی یہ بھی تو ہے, یہ تو صحیح کہہ رہا نا, آدمی کیا غلط کہہ رہا ہے, اس کی بات بھی تو صحیح ہے. یہ شکست خوردہ ذہنیت مسلمانوں کی اس وقت ہو چکی ہے. گزشتہ بھی میں نے بتایا کہ مسلمان کسی تہمت کا جواب دینے کے موقف میں نہیں ہے, غصے میں آتا ہے اور کچھ غصے کا اظہار کر دینے کا نام دینی اور مذہبی غیرت سمجھتا ہے, لیکن جواب دینے کے موقف میں نہیں. جواب اس لیے نہیں دے سکتا کہ علم نہیں رکھتا,
अगर इल्म रखता होता तो जवाब दे सकता। इल्म नहीं मुसलमानों के पास, ये बहुत बड़ी इस दौर के मुसलमानों की कमी है, बल्कि बहुत बड़ा ऐब है। पहले लोग करते कुछ भी थे होंगे, लेकिन अपने दीन के बारे में जानकारी रखते थे, अपने अकीदे अपने मज़हब के बारे में मालूमात होती थी। आज के लोगों को कुछ भी मालूमात नहीं। दुनियावी एतबार से बड़े हाईफाई होंगे, बड़े काबिल होंगे, बहुत लायक और नामवर होंगे, लेकिन ख़ुद अपने मज़हब के बारे में हकीकी इल्म नहीं रखते। जानते भी हैं तो सुनी सुनाई बातें, यूट्यूबर्स की बातें, सोशल मीडिया की बातें, कहने वाला कौन है वो भी नहीं मालूम, और कहने वाला सच कह रहा है या गलत वो भी नहीं मालूम। बस इन्हीं चंद मालूमात के साथ लोग फैसला करते हैं और अपना इल्म समझते हैं कि ये दीन का इल्म है, ये मेरी मालूमात है, मैं भी जानता हूँ दीन। तो कुछ भी नहीं जानता, हकायक से उसको कुछ पता नहीं, सुनी सुनाई बातों को दीन समझकर ये समझता है कि मैं भी दीन जानता हूँ, खुद का कोई इल्म नहीं होता और मोतबर उलमा से लिया हुआ इल्म नहीं होता, बस सुना सुनाया इल्म होता है। ऐसी सुनी सुनाई बातों पर ही तो ये हिंदू मीडिया उचक रहा है। सुनी सुनाई जो बातें उनके पास हैं, ऐसे ही सुनी सुनाई बातें आपके पास हैं। न वो इस्लाम के बारे में हकायक से वाकिफ़ हैं और ना आप वाकिफ़ हैं कि इस्लामी अकीदा क्या है, इस्लामी तालीमात क्या हैं, इस्लामी उसूल ज़वाबित क्या हैं, ऐसा आपको कुछ नहीं पता है। तो हम भी नहीं जानते, वो भी नहीं जानते, उनका ना जानना तो माकूल है। हम कह सकते हैं कि भाई उनको इस्लाम चाहिए ही नहीं, तो नहीं जाना होगा, लेकिन आपका नहीं जानना ताज्जुब की बात है। आपका हाल तो मुझे नहीं मालूम, 15-16 बरस पहले के इंग्लैंड का हाल मैं आपको बता सकता हूँ, जो तजर्बा है मुझे जितना हुआ कुछ दिन के क़याम में, वो ये कि वहाँ जो नौजवान हैं कॉलेजेस में पढ़ते हैं वो भी फैशनेबल हैं, और जो कॉलेज कल्चर होता है उससे मुतासिर हैं, आपस में अंग्रेज़ों के साथ ताल्लुकात जैसे यहाँ कॉलेजेस में होते हैं वहाँ भी हैं, ये सब कुछ है, लेकिन इसके बावजूद अपने दीन के बारे में उनको बुनियादी बातें अच्छी तरह मालूम है, इस्लाम को जानते हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में ज़रूरी मारिफत उनको हासिल है, अपने अकीदे को अच्छी तरह समझते हैं, कुरान अमदा और बढ़िया पढ़ना जानते हैं, नमाज रोज़े के मसाइल से वाकिफ़ हैं, अगरचे के कल्चरली वो ऐसे ही हैं जैसे सब नौजवान होते हैं ऐसे ही हैं, लेकिन अपने दीन से बेखबर नहीं। और अगर कोई उनके सामने एतराज़ करे, कोई अंग्रेज़ कोई इस्लाम पर उंगली उठाए, तो वो जवाब देने के मौक़िफ में हैं, वो उसका जहन साफ करते हैं और उसे जवाब देते हैं कि ये तुम्हारी गलत मालूमात है, ये नहीं है इस्लाम, इस्लाम ये है, हमको मत देखो इस्लाम को देखो। वो सफाई से जवाब दे सकते हैं, उनकी मालूमात अगरचे के आमाल व अखलाक के एतबार से सही ना हो, लेकिन फ़िक्र व इल्म के एतबार से दुरुस्त। इसकी वजह क्या है ये भी आप समझ लीजिए, वो बड़ी अहम वजह है। इसकी वजह उनके वालिदैन नहीं है कि उनके माँ बाप ने अपने बच्चों की बहुत अच्छी तरबियत दीनी इस्लामी की हो, वालिदैन उसकी वजह नहीं है, वहाँ भी वालिदैन गाफिल हैं और इससे ज़्यादा गाफिल हैं औलाद की तरबियत से, लेकिन वहाँ जो मुसलमान हैं जाहिर है कि वहाँ के मकामी तो नहीं हैं, सब हिंदो पाक से गए हुए, ख़ास तौर से गुजरात से गए हुए मुसलमानों की बड़ी तादाद वहाँ बसी हुई है, मस्जिदों का निज़ाम इन लोगों के हाथ में, और मस्जिदें भी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के हिसाब से हर जगह मौजूद हैं, आबाद भी हैं,
लेकिन उन लोगों ने, वहाँ की मस्जिद के इंतज़ामिया ने इस बात को तमाम मुसल्लियों पर लागू कर दिया कि उनकी औलाद मकतब में पढ़ने के लिए ज़रूर आए। ये कंपलसरी, हर मुसलमान अपने मोहल्ले की मस्जिद को बिना मांगे चंदा देता है, अखराजात में हिस्सेदार बनता है, लाजिमन देना है उसको। और हर मुसलमान अपनी पढ़ लिखने के काबिल औलाद को, चाहे मर्द हो चाहे लड़कियां हो, मकतब ज़रूर भेजता है। और मकतब मस्जिदों में है, अब मस्जिदें बनाई ही इस तरह गई है कि उसमें मगसला भी है, मैयत को नहलाने धोलाने का इंतज़ाम भी है, तजीज़ व तकफीन का, उसमें लोगों को विज़िट करने के लिए हाल है जहाँ बिठा कर बात की जा सके, कुछ एक दूसरे से तबादले ख्याल किया जा सके। वहाँ मस्जिद के अंदर मकतब भी कंपलसरी है और मुनज़्ज़म मकतब चलता है, बाकायदा उसके इम्तिहानात होते हैं, बाकायदा उसमें हिस्सा लेना पड़ता है, हर बच्चा फीस अदा करके मकतब में तालीम हासिल करता है। और फिर इसके एक बेहतरीन और मुनज़्ज़म इंतज़ाम ने जो बच्चा भी है उस बच्चे को जवान होने होने तक अपने दीन के बारे में ज़रूरी मालूमात फराहम की है। शायद ही कोई महरूम रहता, महरूम नहीं है, अजान लाउडस्पीकर में नहीं हो सकती, लेकिन ऐसा टेक्नोलॉजी के ज़रिए सिस्टम बना लिया है कि मोहल्ले की मस्जिद में अजान होती है तो हर मुस्लिम घर में अजान सुनाई देती है, ऐसा सिस्टम बना के रखा हुआ है। बाहर तो नहीं सुनाई देती, ना किसी दूसरे के घर में जाती है, लेकिन जैसे यहाँ अजान सुनाई देती है वहाँ भी अजान हर घर में सिर्फ मुसलमान के घर में सुनाई देती है, और वो तैयारी करके नमाज को जाते हैं, नमाज पढ़ते हैं। तो ये मकतब की बरकत है, हर बच्चा जानता है, अगर उसके सामने कोई इस्लाम पे एतराज़ करे तो जवाब दे सकता है, वो उसको मुतमईन करता है कि आपकी मालूमात गलत है, ये सही नहीं है, सही ये है इस्लाम। और अगर उस कौम के सामने लाइल्मी को दूर किया जाए तो वो हैं तो बेईमान, लेकिन एक खूबी ये है कि अगर उनका जहल दूर होता है तो वह शुक्रगुजार होते हैं, ये उनकी खूबी है। गलत बात अगर उनके सामने गलत साबित कर दी जाए तो वो मानते हैं, हक बात को हक साबित कर दिया जाए तो चाहे ईमान ना लाएं अपनी गलत फहमी का इकरार करते हैं कि मुझे ये बात वाकई सही नहीं मालूम थी, ऐसा है तो ठीक है, अच्छा है। ये और बात है कि मोमिन बने ना बने, लेकिन सच्चाई को अगर समझा दिया जाए तो मान लेने का मिजाज है, अक्सर लोगों का ये मिजाज है, वो मान लेते हैं, हीले हवाले नहीं करते। हमारे यहाँ मोतरिस को लाइल्मी और जहालत नहीं है, वो जानता बूझता एतराज़ करता है, इसलिए अब आप उसको समझाने जाओ तो क्यों मानेगा, समझाने जाओ तो नहीं माने। एक जगह हमने ऐसे ही देखा एक शहर में इंग्लैंड के बच्चे खड़े हुए थे उस घर के दो तीन दोस्त, और वो घर अच्छा मुत्तबे सुन्नत लोगों का घराना था, बच्चे जवान काली दाढ़ी पगड़ी कुर्ता पैजामा उनका अपना लिबास था, वो बाहर खड़े हुए थे गाड़ी निकाल कर हमारे इंतज़ार में कि हम निकले तो दूसरी जगह छोड़ने के वास्ते। तो घर में कुछ बात निकल गई तो वो लंबी हो गई, हम देर से आए, जब बाहर निकले तो देखा कि उन तीनों के सामने एक अंग्रेज नेकर और बनियान में खड़ा हुआ था, शराब के नशे में था, कैफियत उसकी बता रही थी कि नशे में चूर है, और उनकी उनकी बात हो रही थी, और वो बड़ी आजिजी और मतानत और संजीदगी से कुछ उज्र माजरत करके आगे बढ़ गया। तो हमने बच्चों से पूछा कि भाई क्या हुआ, कौन आदमी था, क्या बात हो रही थी आप लोगों की, तो उन लोगों ने कहा कि इस आदमी ने हम लोगों को इस हुलिये में देख के, शराब के नशे में चूर है मगर खड़ा हो गया,
और हम लोगों से कहने लगा कि तुम लोग हमारे मुल्क में रहो, कमाओ, घर बनाओ, कारोबार करो, सब कुछ करो, मगर बम ब्लास्ट मत करो। ये कह रहा था उन लोगों से। तो उन बच्चों ने मौका गनीमत समझा, गुस्से में नहीं आए, बदतमीजी नहीं की, बेतुका जवाब नहीं दिया, बल्कि उसको रोक करके उसके सामने इस्लामी तालीमात हमीयत और रहमत को बयान किया, कुछ हदीसें सुनाई, एक दो वाक़यात सुनाई कि इस्लाम तो ऐसा कहता है, क्यों मुसलमान ऐसा करेगा, आप क्यों समझ रहे हो ऐसा। तो सब बातें 5-10 मिनट सुनने के बाद उसका तासुर उस हालत में भी ये था कि मैं अपना रिमार्क वापस लेता हूँ, मैं इस्लाम के बारे में उतना ही जानता हूँ जितना टीवी पे देखा हूँ, आप लोग जो बता रहे हैं वो अलग चीज़ है, तो मैं गलती पे हूँ, मैं अपना रिमार्क वापस लेता हूँ। तो तवाज़ो से रिमार्क वापस लेके आगे बढ़ गया, हालत नशा में होने के बावजूद। यहाँ आप इस नुक्ते को समझें, एक शख्स एतराज करता है तो उसका हल गुस्से में आना नहीं है, एक शख्स इल्ज़ाम लगाता है तो उसका जवाब गालियां देना नहीं है, भड़क जाना नहीं है, उसका जवाब ये है कि उसकी गलत फहमी को दूर करने की कोशिश की जाए। जब उसकी गलत फहमी दूर की जाएगी तो वो खुद इकरार और एतराफ करेगा कि मैं गलती पर हूँ, और ये फितना यूँ ख़त्म हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अस्हाब के ज़माने में भी तरह तरह के एतराज़ करने वाले मौजूद थे, उनको इसी तरह निमटा जाता था, उनको निमटने के लिए गुस्से में कोई नहीं आता था। गुस्सा किसी भी मसले का हल नहीं, गुस्सा हर मसले को तबाह करने का जरिया है, इसलिए गुस्से में आ जाना कमाल नहीं, गुस्से में आके थप्पड़ रख देना कमाल नहीं, गुस्से में आके बुरा भला कह देना कोई कमाल नहीं। हम लोग बस इतना ही करके अपना कलेजा ठंडा कर लेते हैं, मसला जो का तो रहता है, मसला ख़त्म नहीं होता, मसला अपनी जगह बरकरार रहता है, हमारा अपना गुस्सा ठंडा हो जाता है। ये हमारा जो तरीका है, ये हमारी बेबसी की अलामत है कि हम इससे बेबस हैं कि सामने वाले को सही बात बताकर मुतमईन कर सके। हम आजिज़ हैं, हमारे पास हल नहीं, हल नहीं होता है तो फिर यही सब कुछ सामने आ सकता है कि आदमी जिच बिच हो जाए, जवाब ना दे सके और थप्पड़ मार दे, यही हो सकता है। ये मजबूरी है, ये बेकसी है, ये बेबसी है आदमी की। मुसलमान ऐसा क्यों हो गया? मुसलमान तो कभी अपने दीन के एतबार से बेबस नहीं था, गरीब था, परेशान हाल था, मुश्किलात में था, मजलूम था, लेकिन पर अपने दीन के बारे में बेखबर नहीं था, दीन से मुतमईन था और दीन के बारे में उसे कोई भी उसके कदम डगमगा नहीं सकते थे, न तरगीब तशवीक से और न तरहीब से, यानी डरा कर भी नहीं हटा सकते थे उसको, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, मार डालेंगे, कत्ल कर देंगे, नहीं, उससे भी नहीं डरता था वो, ना ये दे देंगे, वो दे देंगे, आ जाओ, जंजर जमीन तैयार है, लड़कियां दे देंगे, पैसा दे देंगे, प्लाट दे देंगे, फ्लैट दे देंगे, आ जाओ आ जाओ, उससे भी नहीं मुतासिर होता था, दोनों से भी मुतासिर नहीं होती थी। एक सहाबी को बादशाह ने कहा, ये सब क्या लेके बैठे हो जंग जिदाल, हमसे लड़ने आए हो, हम बहुत पावरफुल हैं, हम सुपर पावर हैं, हमसे लड़ने आए हो तुम, छोड़ो ये सब बातें, एक अच्छा ऑफर हम देते हैं कि मेरी एक ही बेटी है, कोई बेटा है नहीं, ईसाई बन जाओ, मेरी बेटी शादी कर लो, ये पूरी कंट्री ले लो, पूरा सुपर पावर उस वक्त का, रोम की हुकूमत उस वक्त का सुपर पावर, उस वक्त का अमेरिका, ये ले लो, दामाद भी बन जाओगे हमारे, पैसा, मुल्क, ममलकत सब तुम्हारा, बस ईसाई बन जाओ, काहे को ये लेके जंग जंग करने के लिए आए हो, लड़ोगे भी नहीं, लड़ सकोगे भी नहीं हमसे। चंद अफराद थे हिजाज से बहुत दूर रूम में जाकर के बादशाह से मुलाकात कर रहे हैं, उसके सामने खड़े हुए हैं, उसकी मुसल्ला फौज है, दरबार है,
बादशाह है, परदेश में हैं हम, हमारे साथ असलहा तक नहीं, कपड़े तक फटे पुराने पहने हुए हैं, कुछ भी नहीं। लेकिन ईमान इतना पावरफुल था कि उस वक्त की सुपर पावर को आंखें दिखा सकता था, इसलिए वो डरे नहीं कुछ भी। उन्होंने कहा कि हमने अपने बाप दादाओं की विरासत जिस दीन के लिए छोड़ी है, उस माल के लिए अपना दीन छोड़ेंगे हम? तुम कितना माल दिखा रहे हो, हमने इस दीन के लिए सब कुछ छोड़ा है, सब कुछ छोड़कर इस्लाम में आए हैं और अपनी गुर्बत और फ़क्र व फाका को इख्तियार किया है खुशी से। ऐसा नहीं कि हमारे पास दौलत नहीं थी, पैसा नहीं था, वतन छोड़ा, मकान छोड़ा, रिश्तेदार छोड़े, बीवी बच्चे छोड़े, माँ बाप छोड़े, भाई बहन छोड़े, सब कुछ जिस दीन के लिए छोड़ा है, आप हमको ये सब ललीपाप बता करके हटा नहीं सकते, ये हमारे कदम मजबूत हैं, इत्मीनान रखो, हम नहीं हटने वाले इन चीज़ों से। तो उसने कहा कि आपकी बातें मुझे बहुत अच्छी लग रही हैं और मैं चाहता हूं को आपको अपना भाई बना लूं। तो उन्होंने जवाब में फरमाया कि आप मेरे भाई बनना चाहते हैं और मुझे अपना भाई बनाना चाहते हैं, बहुत खुशी की बात है, अहलन व सहलन, लेकिन उसके लिए दीन एक होना पड़ेगा। आप कलमा पढ़ लो, मुसलमान बन जाओ, जो दावत मैं लेके आया हूँ इसको कबूल कर लो, हम लोग भाई भाई। कुरान कहता है फइख्वानुकुम फिद्दीन फइन ताबू वअकामुस्सलात वआतुज़्ज़कात फइख्वानुकुम फिद्दीन, तौबा कर लें, ईमान ले आए, दीन को कबूल कर लें तो तुम्हारे सगे भाई हैं, उससे बढ़ के तो मैं भाई बना लूंगा। लेकिन अगर आप अपने दीन पे रहकर भाईचारे की बात कर रहे हो तो मैंने सगे भाई को इसी दीन के लिए छोड़ा है, फिर आप जैसे को मैं अपना भाई क्यों बनाऊंगा, मैं तो सगा भाई छोड़ के आया इस दीन के खातिर, ईमान के खातिर। ऐसे पक्के लोग थे ना, इनको कोई डगमगा नहीं सकता था, इनके कदमों को कोई हिला नहीं सकता था, इनके कुलूब में ईमान और अकीदे के यकीन को कोई शक शुबे में मुबतला नहीं कर सकता था। आज के इस दौर का सबसे बड़ा फितना वो शक को इर्तियाब का फितना है, अच्छे खासे जहनों में शक शुबे का बीज डाल दिया जा रहा है, सोशल मीडिया के जरिए से, बूदी मीडिया के जरिए से सबके कुलूब में शकूक पैदा किए जा रहे, आप अपने दीन से मशकूक हो जा रहे, आप अपने अकीदे के बारे में तोहमत से मुतासिर हो जा रहे हैं। तो इन तोहमतों में ये भी एक बड़ी तोहमत है कि मुसलमानों में ऐसा ही जाति निज़ाम है जैसा कि हिंदुओं के अंदर है, भारत के हिंदुओं में जिस तरह जातें पाते हैं, ये छोटा, ये बड़ा, ये उससे बड़ा, इसका ये मनसब, इसका ये हक, इसका ये हक, वो इस्लाम में कहीं भी नहीं है। इस्लाम तो उसको मिटाने के लिए आया है, जाहिलियत में भी थी जात पात, इस्लाम उसको मिटाने के लिए आया है। ये जातें इस्लाम में काबिल कबूल नहीं है। लोग कह रहे हैं कि ये ब्रह्मा के सर से पैदा हुआ है, ये कमर से पैदा हुआ है, ये रानों से पैदा हुआ है, ये पिंडलियों से पैदा हुआ है, जो जिस्म के ऊपर के हिस्से से पैदा हुए हैं वो आला जातें हैं, जो जिस्म के नीचे के हिस्से से पैदा हुए हैं ये अदना जाते हैं, इनका काम आला जातों की खिदमत करना है, उनके काम बनाना है, उनकी नौकरी में रहना है हमेशा, और आला जातों का हक इनको नौकर बना के रखना है, इनसे अपने काम निकालना है, इनसे अपनी ज़रूरतें पूरी करना है। जो आला हैं वो मालिक हैं, जो अदना है वो ममलूक हैं, वो मालिक मालिकों की तरह ममलूकों को यूज़ कर सकते हैं, निचली जात की औरतों को जैसे चाहे इस्तेमाल करें, उनके लिए इसमें कोई कबाहत नहीं, क्योंकि वो उनके ममलूक हैं, उनकी बांदियाँ हैं, उनके ग़ुलाम हैं, काम ले सकते हैं, फ्री में ले सकते हैं, बेगारी
और कोई मुआवजा न दें तो कोई पाप नहीं है, उनका माल छीन लें तो कोई पाप नहीं है, उनकी आबरू से खिलवाड़ करें तो कोई पाप नहीं है, इस वास्ते के वो मालिक है, मालिक का हक बनता है कि ममलूक से जो चाहे करे। उनके पास ओनरशिप है, ये लोग उनके जर खरीद हैं। ये अगरचे के तालीम याफ्ता लोगों ने उसे किसी पर्दे में छुपाया है, मगर दिलों में से, रगो रेशे में से, खून में से ये सोच अभी भी नहीं निकली है। यही सोच है जो लोग मुसलमानों पर जातों का तान और इल्ज़ाम लगा रहे हैं। वो लोग चाहे कितनी अच्छी बातें करें, मगर उनके दिलों के अंदर से ये फ़र्क नहीं मिटता है। वो आदिल बन जाएं, मुंसिफ बन जाएं, जज बन जाएं, चीफ जस्टिस बन जाएं, जहनों से ये फ़र्क ख़त्म नहीं होता है, ये फ़र्क बाकी रहता है। वो अगरचे के कानून को इस्तेमाल करते हैं, कानून के मुताबिक फैसले करते होंगे, कानून को अपने लिए अपने ऊपर भी लाजिम और ज़रूरी समझते होंगे, लेकिन उनकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी में जात पात का सिस्टम ख़त्म नहीं, वो बराबर है। और वो एक ऐसा रोग है जो उनका जन्म रोग है, जो कभी ख़त्म होने वाला नहीं। अंग्रेज़ बहुत इसको मिटाने की कोशिश कर गया, लेकिन उसने 200 साल में इनके इस जहन को मिटाया नहीं। बास चीज़ें कानून बना करके ख़त्म करी, लेकिन उनके अपने तहजीब से, कल्चर से वो बाहर नहीं हो सकी। उनका आस्था, उनका अकीदा वही है। अगर ये समझते हैं कि मुसलमानों के अंदर भी ऐसा है, तो वो गलत समझ रहे हैं। और जो कुछ वो बयान कर रहे हैं, बाकायदा बोर्ड के ऊपर नक्शा बना के, ये मुस्लिम और मुस्लिम के ये दो फिरके, इस फिरके के इतने फिरके, इस फिरके के इतने फिरके, और फिर उनको जात पात बता रहे हैं कि मुसलमानों के जात पात हैं। मुझे भी एक दफ़ा जब मैं जेल में था, तो बुलाया था एक ऑफिसर ने, बात बात तो कुछ भी नहीं की उसने, बस खैर सगाली की बातें की। मैं भी बहुत, मेरे बहुत मुस्लिम दोस्त हैं, मेरे गांव में भी मैं मस्जिद बनाने में पैसा लगाया हूँ, हमारे गांव के मुस्लिमों ने ही मंदिरें बनाई हैं, मंदिर हमारे गांव की हमारे मुस्लिम लोगों ने पैसा लगा के बनाया है, और मैं भी यहाँ से अहमदाबाद से चंदा करके मस्जिद के लिए पैसा ले गया हूँ, दिया हूँ, फुला हूँ। बस ये खैर सगाली की ऐसी बातें जिसमें खैर सगाली नहीं हो सकती, खैर सगाली उसके नीचे होती। इंसानियत की बुनियाद पर एक दूसरे की हमदर्दी, एक दूसरे का ख्याल, एक दूसरे की इज्जत व आबरू का लिहाज, जान माल का तहफ्फुज, ये तो इस्लाम में भी है। इस्लाम ऐसी यकजहती को न सिर्फ पसंद करता है, बल्कि इसकी तालीम देता है। लेकिन दीन धर्म अकीदे का सौदा इस्लाम नहीं सिखाता। तुम्हारा तुम जानो, हमारा हम, वहां तो एक ही बात जवाब में कही गई, लकुम दीनुकुम वली दीन, बस उसमें तो एक ही बात है। खैर, ये हम सुनते रहे, वो सुनाते रहे, चाय वाय पिलाई, फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि मुसलमानों में भी तो बहुत से फिरके हैं। फिर वो अपनी डायरी निकाला, उसको किसी बेवकूफ़ मुसलमान ही दोस्त ने ही बताए थे, कहा कि मुझे एक मुसलमान बहुत स्कॉलर है, उन्होंने मुझे बताया, मुस्लिम स्कॉलर ने उसको बताया। तो वो डायरी खोल खोल के निकाल के उसमें एक नक्शा बताया, उस नक्शे में ऊपर मुस्लिम लिखा हुआ, उसके नीचे दो शिया मुस्लिम, सुन्नी मुस्लिम लिखा हुआ, फिर शियों के नीचे 12 फिरके उनके लिखे हुए, सुन्नी मुस्लिम के नीचे कुछ बहुत सारे बढ़ा दिए उसने, जो जो समझ में आया, हनफी, मालिकी, शाफी, हम्बली, तबलीगी और देवबंदी, बरेलवी, ये सारे उसके नीचे अलग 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 लिखे हुए थे, ये सब वहाबी। फिर उसने वहाबी की भी दो किस्में की, वहाबी में भी दो हैं, एक मदरसे वाले हैं और एक जो है रफ़ यदैन करने वाले, आमीन बिल जहर करने वाले हैं। ये दो फिरके हैं वहाबियों के अंदर, इसमें इतने, इसमें इतने, वो सारे नक्शे मुझे बता रहा था।
तो खैर मैं सुनता रहा क्या करूँ, वो ऑफिसर था और हम उस वक्त कैदी थे उस देहात में, वो सुना रहा। सब सुनने के बाद मैंने कहा कि आपको जिस किसी ने भी बताया वो इस्लाम से वाकिफ नहीं है। आप मुस्लिम स्कॉलर कह रहे हैं, स्कॉलर तो होगा लेकिन मुस्लिम स्कॉलर नहीं है, वो इस्लाम से वाकिफ नहीं है। उसने आपको सब ऐसे ही अपनी जहालत आपको बता दी। मैंने कहा आप भी नहीं जानते, वो जिसने आपको बताया है ना वो भी नहीं जानता, ये कोई जात पात नहीं है, ये कोई फिरके नहीं। फिरका हम उसको कहते हैं जो इस्लाम के बाहर हो जाए, जो इस्लाम के अंदर है वो कोई फिरका नहीं, वो सब मुसलमान हैं, सब एक ही नाम हैं और एक ही जात, हमारे दरमियान इसका कोई फर्क नहीं। आपस में लड़ भिड़ लेते होंगे, वो जहालत है, लेकिन इस्लाम की तालीम नहीं है वो। इसलिए आपको जिसने बताया वो भी बेखबर है, और एक बेखबर को दूसरा बेखबर क्या इल्म दे सकता है। इसलिए जहां तक मेरा मानना है ये सब बेकार की बातें हैं, इस्लाम में ऐसा कुछ भी नहीं। फिर मैंने इतने दिन के बाद किसी ने मुझे भेजा व्हाट्सएप के ऊपर, एक गोदी मीडिया का कुछ नक्शा जिसमें वो बोट के ऊपर यही सब लिख के बता रहा था जो उसने मुझे अपनी डायरी में दिखाया था, वही सब इसने लिख के बताया है सब। अब बता बता के उछल कूद के हंस हंस के कहा है कि समझते हैं लोग के मुसलमानों में फिरके नहीं होते, जातें नहीं होती, मुसलमानों में भी 16 जातें हैं, मुसलमान इतनी जातों में बटे हुए हैं, यही तो मोदी साहब कहते हैं, यही तो बहुत सही कह रहे हैं मोदी साहब, उनकी बात देखो अब साबित हो गई कि बिल्कुल मुसलमानों में भी जात पात का सिस्टम है जैसे हमारे अंदर है। अब फिर खुद ही एक बात कह दी, वो ये कि अलबत्ता फ़र्क ये है कि मुसलमान सबको मिला के मुस्लिम ही कहते हैं, इस वजह से आप लोगों को मालूम नहीं हो पा रहा है कि इनमें भी जातें। तो हमने कहा कि भाई यही तो एक नुक्ता है हमारा कि हम सबको मिला के मुस्लिम ही कहते हैं, लेकिन तुम तो मानने के लिए तैयार नहीं कि जो निचली जातें हैं वो हिंदू हैं। अलबत्ता इस वक्त सियासी तौर पर सिर्फ मुसलमानों को अकलियत दिखाने के वास्ते और हिंदू को अक्सरियत बताने के वास्ते आप कागजी तौर पर उनको भी हिंदू मान ले रहे, लेकिन अगर आपके साथ डिबेट की जाए, बहस की जाए अकीदे के एतबार से, तो आप किसी कीमत पर उनको मानने के लिए हिंदू तैयार नहीं होंगे। आज भी मंदिर में आने की इजाजत नहीं। आपने एक कम जात वाली खातून को सदर ममलकत का ओहदा देकर उसे खातून अव्वल बना दिया, इस मुल्क की सबसे बड़ी पोस्ट पर उसको बिठा दिया, लेकिन फिर भी उसको जात पात की बुनियाद पर मंदिर में आने नहीं दिया। तो इससे पहले वाले को जो सदर साहब थे, मुल्क के पहला मुल्क का सबसे आला ओहदा होता है सदर ममलकत, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, लेकिन कहाँ कहाँ बेचारे मुंह की खाए, मंदिरों में नहीं जा सके। क्यों? इस वास्ते कि वो जो जात पात है वो बेटा, आज भी अखबारात में आए दिन उत्तर प्रदेश से इधर से उधर से खबरें आती हैं, एक दलित को बेचारे को इसलिए पीट दिया गया, बच्चा है लेकिन वो मंदिर के साये में खेल रहा था, मंदिर के साये में खेलने पर पिटाई कर दी गई उसकी। तो ये सब चीजें तो अभी मुल्क में हो रही है, और जात पात का जो सिस्टम है हमको उससे कोई मतलब नहीं, कोई लेना देना नहीं। आपके दीन में है तो रख लो, लेकिन मुसलमानों पर यह तोहमत मत लगाओ कि मुसलमानों में भी जात पात है, ये तोहमत मुसलमानों में मत लगाओ। मुसलमान या तो कोई बात का अकीदा रखता है कुरान की बुनियाद पर, या कोई बात का अकीदा रखता है हदीस मुतवातिर की बुनियाद पर, इससे हट के हम अकीदे नहीं बनाते। कुरान की ऐसी आयत जो कतई सबूत कतई दलालत हो उससे हमारा अकीदा साबित होता है। अब ये कतई सबूत कतई दलालत क्या है? तो जाहिर है कि आमतौर से जो लोग दीनी इस्तिलाह नहीं जानते, उलमा नहीं, वो नहीं समझ पाएंगे, मगर यह है कि उसके बारे में इतना समझ लीजिए कि उस आयत को पढ़ने से
वही एक बात समझ में आती हो, वही एक माना मुतय्यन हो जाता हो। ये है तो इसके इसके कुछ उसूल हैं, उसको कहते हैं कतईउ सबूत कतईउ दलालत, आयत हो या हदीस हो और वो मुतवातिर हो। एक हदीस मुतवातिर होती है, एक हदीस हदीस वाहिद कहलाती है, उससे भी अकीदा साबित नहीं होता। हमारे यहाँ अकीदा साबित होता है नसूस से मुतवातिरा से। ये एक उसूल है, ज़ाब्ता है, आपकी ना समझ में आए तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि हर फन के कुछ उसूल होते हैं। ये इस्लामी उलूम के उसूल हैं, वो चाहे आप ना समझो लेकिन उसका इतना मफहूम समझ लो, जब तक उस बात का 100% यकीनी नहीं हो, होना साबित नहीं हो जाता, तब तक मुसलमान उसको अपना अकीदा नहीं समझते, अपना अकीदा नहीं मानते। फिर अब अकीदे बनाने का ज़माना भी नहीं है, अकीदे तो हुजूर ने बयान कर दिए थे और उसके बाद कुरान और हदीस के ज़रिए मुंतकिल हो गए। और मुहद्दिसीन और फुकहा और खैरुल कुरून के उलमा ने मुतय्यन कर दिए, उनका नाम है अकायद अहलुस सुन्नत वल जमात। बाज़ लोग अपने को अहलुस सुन्नत वल जमात कहते हैं, मस्जिदों पे भी लिखते हैं, लेकिन वो अहलुस सुन्नत वल जमात से पूरी तरह मुत्तफ़क नहीं होते। इसलिए ये ज़माने के दावेदारों को अहलुस सुन्नत वल जमात नहीं कहा जाता। अहलुस सुन्नत वल जमात से मुराद सहाबा, ताबईन और तबे ताबईन में जो चीज़ तय हो गई है वो अकायद अहलुस सुन्नत वल जमात है। अब बात के लोग कुछ भी कहें, कल एक साहब मुझसे मिलने के लिए आए थे, बाहर रहते हैं और इधर उधर के देखते रहते होंगे, टाइम बहुत होता है तो लोग जो है देखते रहते हैं कुछ ना कुछ। तो उन्होंने लाकर मुझे बाकायदा अपने फ़ोन में खोल के बताया कि एक मुकर्रर साहब, खुदा भला करे और हिदायत दे, नहीं तो बहुत बड़े ख़तरे में, वो तकरीर कर रहा है और तकरीर में कह रहा है कि गुमराही के असबाब बहुत हैं और हर आदमी गुमराही के ख़तरे में है। आलिम भी गुमराह हो सकता है, हाफिज़ कुरान भी गुमराह हो सकता है, इबादत गुजार भी गुमराह हो सकता है और जितने भी बड़े बड़े मर्तबे हैं, हर मर्तबे वाला गुमराह हो सकता है, सिर्फ दरगाह वाला गुमराह नहीं हो सकता है। तो क्या बातें हैं ये सिवाय इसके कि लोगों को बेवकूफ़ बनाकर अपना पेट पाला जाए और कुछ नहीं, अपना पेट पालने की बातें हैं। क्या ऐसी घनावनी और गिरी हुई बेतुकी बेदलील बेसनद बात नबी ने कही, सहाबा ने कही, मुहद्दिसीन ने कही, फुकहा ने कही, किसने कही भाई? क्या शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने कही, बायजीद बुस्तामी ने कही, हिंदुस्तान के औलिया में ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी ने कही, निज़ामुद्दीन औलिया ने कही? किसने कही? किसी सिलसिले वाले ने नहीं कही, किसी मसलक वाले ने नहीं कही, किसी ने भी नहीं कही, सिर्फ लोगों को उल्लू बनाने के लिए ये जो सौदागर बाजार में आ गए हैं, इनको हम सिर्फ बंदर नचाने वाले मदारी कह सकते हैं और कुछ नहीं कह सकते। ये मदारी हैं जो बंदरों की तरह इंसानों को नचा रहे हैं फजूल बकवास करके, एक ऐसे ज़माने में। जब कल ही मुझे एक इलाके से एक नौजवान ने फ़ोन किया कि 12 दिन में 3 मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिमों के साथ ब्याह के चली गई, समझाने बुझाने में एक वापस आ गई है, 2 मज़हब बदल लिए हैं, कोर्ट में अर्ज कर चुके हैं, आने के लिए तैयार नहीं है और अभी इस इतवार को यानी कल वाले इतवार को वहाँ के बजरंग दल के नौजवान इन 2 लड़कियों को लेकर एक रैली और जुलूस निकालकर पूरे मुस्लिम महलों में घुमाकर फिर मंदिर में ले जा कर के अपने मज़हब के मुताबिक निकाह करने और दावत करने वाले हैं। ये सब कुछ हो रहा है और ये मदारियों को अपनी कौम की बेटियों की हिफाजत की फिक्र नहीं है, हया और हिजाब सिखाने की फिक्र नहीं है,
फजूल बकवास सिखा सिखा कर उम्मत मुस्लिमा के जवानों को बर्बाद कर रहे हैं। बस अल्लाह हिदायत दे या उनके शर से उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए। ये बिल्कुल बोगस लोग हैं, इनको इनकी बातें सुनकर समझ लेना चाहिए कि ये शैतान के करीन है और शैतान की तरफ से शैतानुल इंस बनकर इंसानियत को गुमराह कर रहे हैं। ये कोई मसलक नहीं, ये कोई मसलक नहीं है, ये कोई मुसलमानों का मकतबे फिक्र नहीं है। मसालिक में कोई भी नहीं कहता ऐसी बातें जो ऐसी बातें कहकर लोगों को भटकाते हैं। मैंने कहा कि भाई ठीक है, आपके पास ही रखिए, और ऐसी बातें सुनना सुनाना भी अल्लाह के यहाँ पकड़ का सबब है। ऐसी बातों में जी लगाना, इन्हें तफरीह का सबब बनना समझना, ऐसी बातों से इंजॉय करना, मज़े लेना, यानी बोलने वाला इसका कायल नहीं है, दिखाने वाला, वो तो इसको गलत समझ रहा है लेकिन इंजॉय कर रहा है, लतीफे समझ रहा है। अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाने को लतीफे समझना अपना ईमान खराब करना है। ऐसी महफिलों में बैठना, ऐसे लोगों की बातें सुनना, ऐसे क्लिप को फॉरवर्ड करना, सब गुनाह है। अच्छी तरह मुसलमानों को समझ लेना चाहिए, मजाक है अल्लाह का दीन, अल्लाह के नबी की उम्मत मजाक है, इनके साथ यूं ही खिलवाड़ होता रहेगा, यूं ही इनको तबाह बर्बाद करते रहेंगे, या वक्त का तकाजा है कि उम्मत के नौजवानों को दीन पर, तौहीद पर, अकीदे रिसालत पर, अकीदे आखिरत पर उस्तवार करके, मजबूत करके, तकवा तहारत पैदा की जाए, खौफ खुदा पैदा किया जाए, ताल्लुक में अल्लाह पैदा किया जाए, इसका वक्त है या इन बेहूदा कामों का वक्त है। मगर हैं कुछ अल्लाह के बंदे बेतौफीक, अल्लाह ने महरूम कर दिया है। अहलुल्लाह को जो बुरा भला कहता है, अल्लाह ताला उसके सुए खात्मा का इंतज़ाम फरमा देता है। ये तमाम औलिया अल्लाह का इजमा है, जो अल्लाह वालों को बुरा भला कहता है, अल्लाह उसके खात्मे के ख़राब होने का गैब से इंतज़ाम फरमा देता है कि उसका खात्मा ख़राब हो जाता है। अल्लाह बचाए, बहुत डरते रहना चाहिए। तो खैर, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि देखो, इस्लाम में फ़िरक़े नहीं हैं, इस्लाम में ज़ात पात कोई चीज़ नहीं, मुसलमान हैं। मकतबे फ़िक्र अलग हो सकता है, सोच अलग हो सकती है, क़ुरान हदीस को समझने के सिलसिले में, उनकी इबारतों को हल करने के सिलसिले में थोड़ा बहुत इख्तलाफ हो सकता है, वो इख्तलाफ काबिल तहम्मुल होता है, उससे किसी का अकीदा ख़राब नहीं होता। वो अहकाम और आमाल और मसाइल के समझने का इख्तलाफ होता है, और दोनों पहलू अच्छे होते हैं, उसमें कोई ख़राब बात नहीं होती, और दोनों की कोशिश ये होती है कि जो नबी कहना चाह रहे हैं हम उसी को पाएं और उसी पर चलें, इसकी कोशिश होती है, इसलिए फकहा में इख्तलाफ हुआ है। और चंद चीज़ों में हुआ है, फुरूई मसाइल में, यानी ज़िमनी बातों के अंदर हुआ है। नंबर एक, अकीदा होता है, अकायद में कोई इख्तलाफ नहीं हुआ है अइम्मा अरबा के दरमियान में, सब के अकीदे वही हैं जो सहाबा के अकीदे थे, जो ताबईन के अकीदे थे, वही फुकहाए मुज्तहिदीन के अकीदे। नंबर दो, फ़राइज़ व वाजिबात, इसमें भी कोई इख्तलाफ नहीं, सब चीज़ें जो शरीयत में साबित हैं सबके नज़दीक साबित हैं। पाँच वक्त की नमाज है, अज़ान इक़ामत है, शायर इस्लाम है, इसमें कोई इख्तलाफ किसी के दरमियान में नहीं होता। नंबर तीन, इन अल्लाह के फ़राइज़ को अदा करने के सिलसिले में अमल करने का तरीक़ा क्या है, इस तरीक़े को अहादीस से समझने और निकालने में थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, और ये फ़र्क अइम्मा ही में नहीं होता, उनसे पहले सहाबा में भी होता है, सहाबा के दरमियान होने की वजह से इनमें होता है, या हदीसों में तआरुज़ होने की वजह से इनमें होता है, थोड़ा बहुत छोटी छोटी चीज़ों में फ़र्क होता है। अब मिसाल के तौर पर आज ही मैं पढ़ा रहा था, बुखारी में है कि मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्ना, मेरे घर और मेरे मेंबर के बीच में जितनी जगह है ये जन्नत की क्यारी है, ये फरमाया हुजूर ने।
दो रिवायतें इमाम बुखारी ने लिखी, दोनों में बैती लिखा हुआ है, लेकिन उन्होंने जो उसका टाइटल बनाया है वो ये बनाया कि बैनल कब्री वल मेंबर, आपकी कब्र और मेंबर के दरमियान जो जगह है। तो सवाल पैदा हुआ कि हुजूर ने कहा कि मेरे घर और मेंबर के दरमियान, और मुहद्दिस कह रहा है इतना बड़ा इमाम बुखारी कि कब्र और मेंबर के दरमियान। तो आजकल के जाहिल होते तो बोलते कि साहब उन्होंने हदीस बदल दी, उन पर भी तोहमत लगाने पीछे नहीं हटते। लेकिन तमाम शारही ने हदीस ने कहा कि उन्होंने हदीस हदीस कुछ नहीं बदली, आपका एक छोटा सा कमरा घर कहलाता है, उसी में आपकी कब्र है। अब आप कब्र कहो या घर कहो, एक ही बात है, ये होता है। तो इस किस्म की बातें छोटे मोटे मसले मसाइल के अंदर जब हदीस में गुंजाइश होती है तो ये तरजीह दी जाती है कि भाई ये भी हुजूर ने फरमाया साबित है, और ये भी हुजूर ने फरमाया साबित है दलील से, तो अब इसमें से अफजल कौन सा है, बेहतर कौन सा है। ये हलाल और हराम का मसला नहीं होता, ये जायज़ और नाजायज़ का मसला नहीं होता, ये बेहतर तरीके के इंतखाब का मसला होता है। इसमें कोई हरज की बात हो सकता है ऐसा। हज़रत अलैहिस्सलाम ने किसी को ये नहीं फरमाया सल्लू कमा उसल्ली, ऐसे नमाज पढ़ो जैसे मैं पढ़ता हूँ, कभी नहीं फरमाया। बस ये फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जैसा तुम मुझे देख रहे हो। बाद सहाबा ने करीब से देखा, बाद सहाबा ने पहले वाला अमल भी देखा, आखिर वाला भी देखा, बाज ने पहले देखा फिर चले गए थे अपने वतन में तो आखिर वाला नहीं देखा, बाज ने आखिर वाला देखा देर से आए थे मुसलमान होने के लिए तो पहले वाला उनको नहीं मालूम। अब बाज लोग ऐसे हैं जो छोटे बच्चे थे पीछे थे, जैसे अब्दुल्ला इब्ने उमर जैसा अजीम सहाबी, मगर बच्चे होने की वजह से दूर नमाज पढ़ते थे, करीब में नहीं पढ़ी उन्होंने नमाज। अब्दुल्ला इब्ने मसूद जैसे सहाबी ईमान लाने के बाद से लेकर मौत तक हुजूर के पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ी। तो सहाबे किराम ने जिसने जैसा देखा, जिसने जैसा देखा, अब नबी की वसात तो देखो कि उन्होंने फरमाया कमा रई तुमूनी, जैसे तुम मुझे देखे हो वैसे नमाज पढ़ो, वही कबूल हो जाएगी। अब हम लोगों की जिद देखो तंग नजरी कैसी है, हमारी तंग नजरी ये कमा उसल्ली, हम कह रहे जैसा हम देखे हैं वही हुजूर का नमाज है, ये हम कह रहे हैं, इसमें तंगी पैदा हो गई। तो जो लोग तंगी पैदा हो रहे हैं वो जालिम हैं, हम तंगी नहीं पैदा करते, हम कहते हैं कि जो चीज़ें साबित हैं उस पर कोई अमल कर रहा है तो हमें उससे कोई तकलीफ नहीं, जो चीज़ें साबित नहीं हैं उस पर कोई अमल कर रहा हो तो हम तर्दीद करते हैं, हम बताते हैं ये गलत है भाई, ये नहीं होना चाहिए, ये बताते हैं। लेकिन मुज्तहिदीन के दरमियान में इख्तलाफ हुआ किसी हदीस के समझने में तो हम उसमें कोई तशद्दुद नहीं अख्तियार करते, क्योंकि उनके यहाँ भी साबित हो चुका, उनके यहाँ भी साबित हो चुका। अब ये कुछ लोग हैं आजकल के जिनको कुल्लू जदीदिन लजीज़ वाला किस्सा है, नए नए सलफी बन गए हैं तो वो कहते हैं सब गलत है, उनकी नमाज नहीं हो रही, उनकी नमाज नहीं हो रही, उनकी नमाज नहीं हो रही। तो भाई अब जहालत का दुनिया में कोई इलाज नहीं, ये जहालत है और जहालत का कोई इलाज नहीं। हम लोग इस मौजू को छोड़ दिए इस मौजू की वजह से कि हमारी बेटियां मुर्तद हो रही हैं, हमारे बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, इस मौजू की वजह से हमने इस मौजू को छोड़ दिया। हमारे छोड़ने का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर एक एक नौजवान को पकड़ के कह रहे हैं कि यह नमाज नहीं होती, ये नमाज नहीं होती, ये बुखारी के ख़िलाफ़ है, ये उसके ख़िलाफ़ है। तो कर लो भाई, तुम अल्लाह को जवाब दोगे, हम अल्लाह को जवाब देंगे। हमने इस उम्मत के ईमान की फ़िक्र की थी, तुमने इस उम्मत में सिर्फ अपने मसलक की फ़िक्र की है, तो तुम अपने मसलक की हिमायत करके क्या मुँह दिखाओगे, और हम ईमान की हिफाजत करके क्या मुँह दिखाएँगे। इंशाअल्लाह वो क़यामत में मालूम हो जाएगा। हमें इसकी परवाह नहीं है कि लोग मसलक को लेके लोगों के पीछे कैसे पड़े हुए, और इसी जिद्दम जिद्दी को देखकर ये यूट्यूबर कह रहा है कि इनकी जाति है, इनकी जातियात हैं, इन लोगों के फिरके हैं, ये हमारी जिदों को देखकर वो कह रहा है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था सलफ में, और ऐसा कुछ भी नहीं है अब भी उलमा के दरमियान, उलमा में अब भी कुछ भी नहीं है ऐसा। ये तो सिर्फ हम लोगों ने तंग नजरी पैदा की और हमने बांटा, सलाम भी नहीं करते, एक दूसरे को देखते भी नहीं, नमाज भी नहीं पढ़ना चाहते उसके पीछे, ये सब हम कर रहे हैं, ये इस्लाम नहीं सिखा रहा है।
हमने अपने तर्ज अमल से दूसरे को कहने का मौका दिया कि मुसलमानों में भी ज़ात पात है, ऊँच नीच है, ये मौका दिया, कोई ऊँच नीच नहीं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने साफ फरमा दिया कि कुल्लुकुम बनू आदम, तुम सब औलाद आदम हो, हत्ता के क्या हिंदू क्या मुस्लिम, सब बनू आदम हैं, आदम की औलाद हैं। वो आदम मिन खुलिक मिन तुराब, और आदम मट्टी से पैदा किए गए हैं, इसलिए तवाज़ो इख्तियार करो, एक दूसरे के मुकाबले में मत खड़े रहो। सब तुम बंदो हो, सब तुम बनी आदम हो, सब बनी आदम हैं दुनिया के हद तक, और ईमान व कुफ्र वो अपने अहकाम है, अपनी जगह पर रहेंगे। लेकिन एक इंसान होने के नाते कुल्लुकुम बनू आदम, सब आदम की औलाद हो, हम तो उनकी जात पात भी नहीं मानते, हमारे यहाँ कैसे हो सकती है जात पात, हम कहते सब इंसान है, सब इंसान है, सबको औलाद आदम कहा जाता है, सब आदम व हव्वा की औलाद है, उनके बेटे हैं, उनकी बेटियाँ हैं। तो हमें इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए और उसका ख्याल ध्यान रखना चाहिए। ये सब हजरात को किसी बात में समझा दिया जाए कि इस तरह घुस के आना नबी को पसंद नहीं, वहाँ जगह मिली वहाँ बैठ जाना चाहिए, जब देर से आए तो बाहर बैठो, लोगों में से घुस के आना इस्लाम में पसंदीदा नहीं है। हुजूर ने तो फरमाया कि तुम्हारी नमाज ही नहीं हुई, एक सहाबी को ये कहा, और उन्होंने कहा मैं आपके करीब बैठने के लिए आया था, तो फरमाया नमाज ही नहीं हुई तुम्हारी, इसलिए कभी कोई शुरू हो जाते हैं, मेरे वो एक साहब ख़त्म हो गए, दूसरे शुरू होते हैं, फिर तीसरे शुरू होते हैं, ऐसा। अब मैं इसलिए बता देने पर मजबूर हूँ कि सबके सामने करते हैं ये हरकत, इसलिए सबके सामने मसला बता देना चाहिए कि जो जब आए जहाँ जगह मिले मस्जिद में बैठ जाओ, अलग से आके सामने घुस के बैठना से कोई सवाब मिलने वाला नहीं, सवाब ख़त्म हो जाएगा अगर हम लोगों के दरमियान में घुस के जाके बैठेंगे, तो जो सवाब है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो बहरहाल बाकी बात मैं आगे करूँगा, अल्लाह तबारक व तआला शानहु हमें तौफीक अमल नसीब फरमाए। एक मसला और, हर जुमे को भूल जाता हूँ मैं, ये हमारे जो अहबाब कुर्सियों पर नमाज़ पढ़ते हैं, इस मस्जिद में काफ़ी बड़ी तादाद है आम नमाजों में भी, तो एक मसला ये है कि आप लोग पूरी नमाज बैठ के पढ़ा करें, पूरी नमाज कुर्सी पर बैठ के पढ़ा करें, तकबीर तहरीमा से सलाम फेर लेता, एक बैठा हुआ रहता है, एक खड़ा हुआ रहता है, एक खड़ा खड़े को एक बैठ करके रुकू तक, फिर उसके बाद बैठ जाते हैं। तो फुकहा ये फरमाते हैं कि जो शख्स सजदे पर कादिर नहीं है उसका क़याम भी माफ़ हो जाता है, तो अल्लाह ने माफ़ कर दिया है, इसलिए पूरी नमाज बैठ के पढ़ें। खड़ेने में एक मुश्किल ये है कि सब सीधी रखने का हुक्म है, अब कुर्सी वाले सब सामने खड़े हैं और उसमें एक वाला बैठा रहता है, एक वाला खड़ा हुआ रहता है, तो कोई आगे कोई पीछे, ऐसा हो जाता है। इसलिए फुकहा ने कहा है मुस्तहब ये है कि जो सजदा नहीं कर सकता वो पूरी नमाज बैठ के पढ़े, इसलिए आप सजदा नहीं कर सकते हैं ना, इसलिए पूरी नमाज बैठ के पढ़ना चाहिए, थोड़ी खड़े होके थोड़ी बैठ के, तो सब भी टेढ़ी होती, बैठे रहेंगे तो सबकी पीठ एक लाइन में होगी, तो ये लाइन सही हो जाएगी, और सब की दुरुस्तगी की बड़ी अहमियत है, इस वजह से भी बैठ करके नमाज पढ़ें। अब अरब की मस्जिदों में देखा कि वो लोगों तो अपने हिसाब से जैसा समझ में आया मस्जिद बनाते हैं, तो मस्जिद में इतना गैप रखे हैं सफ के पीछे दूसरी सफ के दरमियान में कि वहाँ कुर्सी रखी जा सके, और जो मुसल्ली है उसके कदम सब के कदमों में लाइन में आ जाए, अब कुर्सी पीछे रखी जा सके, तो जब वो खड़े होगा तब तो सब के साथ रहेगा, और जब बैठेगा तो पीछे हो जाएगा, तो न वो ठीक है न ये ठीक है, ये ठीक है कि हमारी कुर्सी में पीठ जो है वो एक लाइन में लगी रहे और सब लोग बैठ के नमाज अदा करें, ये अच्छा है, ये बेहतर है। आप लोगों को मैं ये मसले की रोशनी में बहुत दिनों से बताना चाह रहा था, फिर वो बयान में देर हो जाती है तो फिर देर और हो जाएगी, इसलिए हर जुम्मे को रह जा रहा है ये मसला, इसलिए आज मैंने बता दिया कि अफजल यही है कि बैठ के पढ़ा जाए, खड़े के पढ़ते हैं जो तो उनकी भी अदा हो जाती है, लेकिन बेहतर यही है, अफजल और मुस्तहब यही है, पूरी नमाज बैठ के पढ़ो, और अल्लाह हमें राहत दे रहा है तो क्यों ना फ़ायदा उठाएं हम उससे। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत।